अल्प वर्षारे भी जलमग्न हुए मुंबई। शीघ्र मौसुमी आसिथिबारु चिंतारे मुंबई बासिंदा। पुणी वर्षारे बेहाल हेबो कि मुंबई? केरल परे मुंबई समेत महाराष्ट्र रे मौसुमी पहुंची। मुंबई रे प्रबल वर्षा जोगु जीवन यात्रा व्याहत होउछि। 107 वर्ष मध्य प्रथम थर पाई मुंबई रे एते शीघ्र आसिथिबा मौसुमी वर्षा रे लोक माने उपभोग करि पारंती, किंतु वास्तवता हेउछि जे प्रबल वर्षा जोगु अनेक अंचल जलबंदी भी हेउछि एवं एहा प्रथम थर पाई हेउ नाही। वर्षा ऋतु रे प्रत्येक थर एहिपरि परिस्थिति उपजे। जदिओ कोटी कोटी टंकार ड्रेनेज सिस्टम पाई खर्च करा जाए, एहा सत्वे प्रतिवर्ष मुंबई वर्षा रे काहेकि बुड़ी जाए? आसंतु जानिबा एहार प्रमुख कारण। देशर आर्थिक राजधानी मुंबईर भौगोलिक स्थिति यार बुड़ीबा पाई दायी। मुंबई 7टी द्वीपपुंज को नहीं यार भूमि किछि अंचल उच्च एवं किछि अंचल नीच। एही कारणरू प्रबल वर्षा हेले अंधेरी सबवे, सिओन, मिलान सबवे एवं खार सबवे इत्यादि प्रबल जलमग्न हो जाए। तापरे मुंबई एक उपकूलवर्ती सहर, यह अरब सागर द्वारा घेरी रही। 4टी नदी ओसिवारा, दहिसर, पोईसर एठार प्रभावित हुए। तापरे 4टी क्रिक मध्य रही। जदिओ आम केवल मिठी नदीर उदाहरण नेबा, तेबे प्राय समग्र मुंबई को घेरी रही एही नदीर प्रस्थ अनेक स्थान में केवल 10 मीटर। एपरी परिस्थिति रे एही नदी रे अल्प वर्षा हेले मध्य यह प्रभावित हेबा आरंभ करे। यह जो कूल रे रहुतबा जनबसती तुरंत प्रभावित हुअंती। अन्य नदी एवं सबुरे मध्य समान परिस्थिति घटे। मुंबई रे वर्षा पानी ड्रेनेज माध्यम रे समुद्र रे छड़ा जाए। एथिपाई ड्रेनेज मुहाण रे गेट तैयारी करा जायछि, कारण जुआर आसिले समुद्र जलस्तर वृद्धि पाए। यहाको एड़ेबा पाई ड्रेनेज गेट बंद करबा को पड़िबो, जहा द्वारा समुद्र पानी ड्रेनेज पर निर्मित ड्रेन को फेरी सहर भितर को न जाए। एपरी परिस्थिति रे ड्रेनेज बंद हो जाए एवं एही समय मध्य केवल पंप व्यवहार करी पानी बाहर करा जाय परिबो। जहा हेउ मुंबई रे समुद्र को पानी बहन करथुबा 45टी ड्रेन मध्यरु केवल 3टी रे गेट रहिछि। तेणु जेतेबेले जुआरे आसे एही 3टी ड्रेन बंद हो जाए। अवशिष्ट खुला ड्रेन माध्यम रे समुद्र पानी सहर को फेरी आसे। तापरे जेतेबेले जुआर कमी जाए, ड्रेनेज सिस्टम पुणी काम करिबा आरंभ करे। तथापि एथिपाई प्राय 6 घंटा समय लागि जाए। सेही समय रे पंप रो ड्रेनेज पर्याप्त नुहे, जहा फल रे अनेक स्थान रे पानी भर्ती होई रही थाए। पानी निष्कासन पाई बहुत पुराना ड्रेनेज सिस्टम अपर्याप्त। दक्षिण मुंबई रे अवस्थित अधिकांश ड्रेनेज सिस्टम ब्रिटिश जुगर। मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ए पर्यंत ब्रिटिश जुगर एही ड्रेनेज सिस्टम को आधुनिक सहर अनुसार संपूर्ण उन्नत करि नाही। मुंबई रो स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज सिस्टम रो क्षमता हेउछि 1 घंटा रे सहर रु मात्र 50 रु 70 मिलीमीटर वर्षा पानी बाहर करबा। एपरी परिस्थिति रे जदि 1 घंटा मध्य एठार अधिक पानी पड़ जाए, तेबे अनेक समय समस्या आरंभ हुए। तथापि एही परिस्थिति रे मध्य 10 रु 15 मिनिट मध्य पानी निष्कासन हेबा उचित। जदि गोटे घंटे 200 मिलीमीटर किंबा ताठू अधिक वर्षा हुए, तेबे समस्या बढ़ी जाए। एही परिस्थिति सेतेबेले सृष्टि होइछि जेतेबेले मुंबई को वर्षा रे बुड़ीबारु रक्षा करिबा पाई 900 कोटी टंका खर्च करा जाइछि। सांप्रतिक वर्ष गुड़िकरे मुंबई रे अस्वाभाविक वर्षा हेउछि। केतेबेले प्रबल वर्षा तो केतेबेले मरुड़ी भली परिस्थिति सृष्टि होउछि। वर्षार एही परिवर्तित ढांचा जोगु मुंबईवासी मध्य असुविधारे पड़ुछंती। पूर्वरु मुंबई रे मासे किंबा गोटे सप्ताह जति वर्षा हेउथिला, एबे मात्र किछि घंटा मध्यरे एही परि वर्षा हेउछि। एपरि परिस्थिति रे सहरर ड्रेन प्रबल वर्षा समय वर्धित पानी निष्कासन करने को पर्याप्त प्रमाणित हुए नहीं। देशर अर्थनैतिक राजधानी होइथिबार देशर प्रत्येक कोणरू लोक माने मुंबई रे आसी बसवास करती। एते संख्यक लोकों को स्थापित करिवार कोनोसी योजना नहीं। एपरि परिस्थिति रे बहु संख्यक लोक एपरि निम्न अंचल रे अणयोजनामूलक भाव में घर निर्माण करबा आरंभ करती, जेउठारे कोनोसी ड्रेनेज व्यवस्था नहीं एवं जेउठारे सहजरे जलबंदी हुए। एपरि परिस्थिति रे सामान्य वर्षा रे मध्य एही अंचल गुड़िक जलमग्न हो जाए। ते वर्षा जलर मुकाबला पाई सबुठारु गुरुत्वपूर्ण कथा हेउछि पोखरी एवं अन्यान्य जलभंडार एवं जलाशय। तापरे खाली जमी मध्य एथिरे सहायता करे। हेले मुंबई रे पोखरी, अन्यान्य जलभंडार और खाली जमी खूब कम रही। विश्वर 90% सहर एही बड़ी परिस्थिति देई जाउछि। तेणु पानी कोनोसी जगार न रही प्रवाहित हेबाकु लागे। एपरि परिस्थिति रे मुंबई रे 90% वर्षा जल ड्रेन माध्यम निष्कासन करने को पड़ता है, जहाँ ड्रेनेज सिस्टम उपर अधिक चाप पकाई थाए। ब्यूरो रिपोर्ट, राइजिंग ओडिशा।